वेलकम टू लर्न दिस 10 स्पेशल वर्ब्स यूज्ड इन डे टू डे कम्युनिकेशन। और सर्दी शुरू हो गई, इसकी जरूरत आपको पढ़नी। लेट्स गो। छींकने को इंग्लिश में कहा जाता है स्नीज। स्नीज दैट इज छींकना। खांसना दैट इज कॉल्ड कफ। खांसना कफ। चीखना जोर से चिल्लाना, पूरी ताकत से चिल्लाना दैट इज कॉल्ड स्क्रीम। आंसू बहाना, आंसू बहाने को इंग्लिश में कहा जाता है सेड टीयर्स। सेड टीयर्स आंसू बहाना। आंसू पोंछना, किसी चीज से पोंछना दैट इज कॉल्ड द वाइट टीयर्स। डकार लेना, ज्यादा खा लो तो ये वाली फीलिंग आती है दैट इज कॉल्ड बेल्च इन इंग्लिश। बेल्च मींस डकार लेना। चक्कर आना, चक्कर आना दैट इज फील गिडी या फील डिजी। जी मचलाना। ओके, अभी ओमिटिंग की तैयारी हो रही तो फील लाइक ओमिट, फील लाइक ओमिट। घबराना, जब घबराहट बढ़ जाती है दैट इज कॉल्ड द नॉसिटिंग। क्या कहलाता है? नॉसिटिंग। एंड द लास्ट वर्ड इज व्हाट? नाक बहना, गॉट रनी नोज। सी यू इन द नेक्स्ट।